हेलो फ्रेंड्स, हमारे सब्सक्राइबर या फिर हमारे पेज के फॉलोअर आप कह सकते हो, मिलाप साहू करके है। इन्होंने इसके पहले भी हमारे साथ में कुछ न्यूज़ या फिर इन तक अगर कोई न्यूज़ पहुंचती है तो वो हम तक जो है शेयर करते हैं फेसबुक के माध्यम से। ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास में अगर कुछ न्यूज़ आती है, अगर आपको कुछ क्यूरी या फिर कोई डाउट होता है या फिर कोई भी दिक्कत होती है तो आप भी हमें फेसबुक पेज पर जो है मैसेज कर सकते हो। तो यहाँ पे इन्होंने हमें मैसेज किए हैं, जो अधिवक्ता है यानी एडवोकेट है गणेश चंद्र शर्मा, इनके बारे में ये लाइव आए थे अपने फेसबुक के प्रोफाइल पे। तो गणेश शर्मा जो एडवोकेट है यानी अधिवक्ता है, इनके फेसबुक पेज का जो आईडी है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आपको कुछ भी इनसे काम पड़ता है, अगर आपको कुछ इनको पूछना होगा, कुछ आपकी क्यूरी होगी या कुछ भी आपको अगर काम पड़ता है फ्यूचर में, तो आप जो है अधिवक्ता गणेश चंद्र शर्मा जी से कांटेक्ट कर सकते हो उनके फेसबुक के प्रोफाइल पे। इनको आप यहाँ पे फॉलो भी कर सकते हो और यहाँ पे इनको आप मैसेज कर सकते हो। ये जो है बाय प्रोफेशन ये फॉर्मर यानी इसके पहले ये एग्रीकल्चर ऑफिसर थे एट ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स में। अभी ये जो है दिल्ली हाईकोर्ट में जो है एक अधिवक्ता है यानी एक एडवोकेट लॉयर है। तो एडवोकेट गणेश चंद्र शर्मा जो है अपने फेसबुक प्रोफाइल में लाइव आए हुए थे, तो इनका ये लाइव वीडियो हम लोग देखने वाले हैं। आपके साथ में इनका लाइव वीडियो मैं शेयर कर देता हूँ, इसके बाद में वीडियो जो है एंड हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। हम तक के अगर कोई न्यूज़ पहुंचती है तो हमारा काम होता है कि आप तक के वो न्यूज़ पहुंचे, आप तक के वो शेयर हो। ठीक है, इसी के साथ जो आर्टिकल आया है इनके न्यूज़पेपर में, तो वो भी जो है इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके ये आप सारा न्यूज़ पढ़ सकते हो। ठीक है, तो ये वीडियो प्ले कर देता हूँ मैं और जैसे ये वीडियो एंड हो जाएगा तो हमारा वीडियो भी एंड हो जाएगा। आपको वीडियो को लाइक करना है, आपके कुछ भी क्यूरीज होंगी तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। और एडवोकेट गणेश चंद्र शर्मा को अगर आप फॉलो करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में उनका भी लिंक दे दिया गया है, उनको आप फॉलो कर सकते हो या फिर मैसेज कर सकते हो। नमस्कार मित्रों, मैं गणेश शर्मा अधिवक्ता आप सभी को सूचित करना चाहता हूं। बहुत ही बड़ी खुशखबरी आज मुझे प्राप्त हुई है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने जो एलडीसी और स्टेनो का हिंदी टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराया था 13/11/2018 को, जिसमें कि 2 कीबोर्ड का होना जरूरी था। चॉइस थी बच्चों के लिए कि जो हिंदी की टाइपिंग वाले बच्चे हैं कि उन्हें 2 तरह के कीबोर्ड्स मिलेंगे, पर वहां पे केवल एक ही सिर्फ और सिर्फ स्क्रिप्ट कीबोर्ड वहां पे दिया गया था और रेमिंगटन सीबीआई कीबोर्ड वहां पे नहीं दिया गया था। तो दोस्तों, इससे काफी हजारों बच्चों को एग्जाम देने में प्रॉब्लम हुई और वो वहां पर टाइपिंग टेस्ट नहीं दे पाए और जिसकी वजह से वो अनअटेम्प्टेड रहा टेस्ट। तो उन बच्चों ने केंद्रीय विद्यालय संगठन को बहुत लेटर्स लिखे, मेल लिखा, पर केंद्रीय विद्यालय संगठन ने इसके संदर्भ में कोई भी जवाब नहीं दिया। तो इस बात को, इस परेशानी को लेकर राजेंद्र प्रसाद जो एक ब्लाइंड विजुअली हैंडीकैप्ड हैं, उनके द्वारा दिल्ली हाईकोर्ट में मैंने वृक्ष याचिका दायर की, जिसकी कि माननीय उच्च न्यायालय दिल्ली में सुनवाई हुई और वहां पर माननीय उच्च न्यायालय ने हमारे केस की मेरिट्स को देखते हुए कि 2 टाइप के जो कीबोर्ड्स हैं वहां पर होना जरूरी था, क्योंकि कोई भी व्यक्ति 2 अलग अलग लेआउट पर एक साथ टाइपिंग नहीं सीख सकता है। और जबकि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने 18 मई 2018 को एक नोटिफिकेशन जारी किया था, जिसके अंदर उन्होंने बताया था कि 2 टाइप के कीबोर्ड्स वहां पे रेमिंगटन सीबीआई और स्क्रिप्ट बच्चों को प्रोवाइड किए जाएंगे। तो हमने जो माननीय उच्च न्यायालय में अपना ग्राउंड जो हमने रखा, अपनी जो प्रॉब्लम वहां पर बताई कि हम ये याचिका क्यों दायर कर रहे हैं, क्योंकि जो विजुअली हैंडीकैप्ड पर्सन है मिस्टर राजेंद्र बड़ा, उन्हीं की तरह जो बाकी के भी विजुअली जो हैंडीकैप्ड जो कैंडिडेट्स थे, उन्होंने जो है रेमिंगटन सीबीआई पर अपने 5 महीने से तैयारी की हुई थी। पर वो वहां जब गए तो उन्होंने जब टाइपिंग किया तो वहां पर देखा कि वो लेआउट टोटली डिफरेंट है। और वही नहीं, जो दृष्टिहीन ही नहीं, जो बच्चे आपके साइटेड हैं, जो नॉर्मल हैं, वो भी इस टेस्ट को देने में असमर्थ रहे। तो माननीय उच्च न्यायालय दिल्ली ने इस मामले का संज्ञान लेते हुए एलडीसी के एग्जाम, केंद्रीय विद्यालय संगठन के एलडी के एग्जाम पर फिलहाल रोक लगा दी और 5 दिसंबर 2018 को केंद्रीय विद्यालय संगठन को निर्देशित किया कि इस संदर्भ में अपना जवाब दें, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय संगठन उस दिन इस बात से एग्री नहीं था कोर्ट के अंदर कि ये टेस्ट दोबारा होना चाहिए। लेकिन आज 29/11/2018 को केंद्रीय विद्यालय संगठन की वेबसाइट पर एक नोटिस जो है आया है, मुझे इसकी सूचना मिली और मैंने भी इस नोटिस को वेरीफाई किया केंद्रीय विद्यालय संगठन की वेबसाइट से, जो कि मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूं। ये वो नोटिस है जो केंद्रीय विद्यालय संगठन की वेबसाइट पर जारी किया गया और इसमें साफ साफ लिखा गया है
कि नीचे फर्दर ड्यू टू टेक्निकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस केंद्रीय विद्यालय संगठन हैज आल्सो डिसाइडेड टू कैंसिल द हिंदी टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ LDC which was conducted on 13/11/2018 at ION Digital Zone IDZ 1 and 2 Sector 62 Noida, and Hindi stenography and Hindi typing test for the post of stenographer grade 2 which was conducted on 14/11/2018 at ION Digital Zone IDZ 1 and 2 Mathura Road near Sarita Vihar Metro Station Delhi. These टेस्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो अब मैं आगे आपको पढ़ने के लिए पढ़ने जा रहा हूँ, इसे देखेगा कि these tests will be reconducted on 17/12/2018 at Delhi NCR for those candidates who appeared for skill test. Now the operative part जो है इसका वो सबसे इंपॉर्टेंट है, choice for selection of keyboard, जो कि पहले केंद्रीय विद्यालय संगठन ने चॉइस हमें नहीं दी थी स्टूडेंट्स को जो कि हिंदी टाइपिंग टेस्ट के लिए अपीयर हुए थे. Choice for selection of keyboard either Inscript and keyboard or Remington keyboard CBI will be provided at the test center. तो ये हमारी जीत है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने दोनों कीबोर्ड अब बच्चों को प्रोवाइड कराए जाएंगे और दोनों कीबोर्ड पर बच्चों का जो है इसमें टेस्ट होगा. तो मैं सभी LDC और स्टेनोग्राफी के कैंडिडेट्स पूरे भारत भर से जो दिल्ली आए और जो कि 17/12/2018 को दोबारा इस टेस्ट को देने के लिए दिल्ली आएंगे, मैं उन सभी बच्चों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं और उनको ये कहना चाहता हूं कि अब आपके पास कुछ ही समय बचा है. आप सभी बच्चे खूब मेहनत करें, दोबारा से इस कीबोर्ड पर जिस पे भी आपने तैयारी की थी दिन रात लगकर 10 घंटे 12 घंटे पर जितनी प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हैं आप करिए, क्योंकि ये बहुत ही सुनहरा मौका जो है आपको मिला है. और मैं माननीय दिल्ली उच्च न्यायालय का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने बच्चों की और एक विजुअली हैंडीकैप जो कैंडिडेट हैं उनकी बात को सुना और केंद्रीय विद्यालय संगठन ने इस संदर्भ में अब ये नोटिफिकेशन जारी किया है. तो आप सभी को ऑल द बेस्ट और फिर से मैं सभी को धन्यवाद करना चाहता हूँ. आप सभी का बहुत ही सहयोग मिला पूरे भारत भर से, हमारे मीडिया कर्मी भाई और मेरे अपने प्रियजन और सारे भारतवासियों को बहुत बहुत बधाई. धन्यवाद.